آئیے ناظرین، اب ہم چلتے ہیں اپنے اس پروگرام کے آخری سیشن میں، جو کہ سیشن نمبر 12 ہے، جس میں ہم ایک انٹرپرنر مائنڈ سیٹ کے بارے میں بات کریں گے کہ ایک انٹرپرنر کی کیا کوالٹیز ہونا چاہیے، کس طریقے سے ایک انٹرپرنر کو سوچنا چاہیے. جیسے کہ علامہ اقبال نے کہا، نگاہ بلند، سخن دل نواز، جاں پر سوز، یہی ہے رخت سفر میر کارواں کے لیے. اس میں علامہ اقبال نے ایک انٹرپرنر کے لیے تین کیریکٹرسٹکس کے بارے میں بتایا ہے کہ ایک انٹرپرنر، اس کے پاس میں ایک ویژن ہونا چاہیے، اس کا کمیونیکیشن کافی اسٹرانگ ہونا چاہیے، اور اسے کمپیشنیٹ ہونا ضروری ہے. چلیے اب ہم چلتے ہیں ریزیوی انسٹیٹیوٹ کے اسٹوڈنٹ کے ساتھ، جہاں پر ہم سیکھیں گے ایک انٹرپرنر کو کس انداز میں سوچنا چاہیے، اس کا مائنڈ سیٹ کس طرح ہونا چاہیے. اف یو ریمبر، وی اسٹارٹیڈ وتھ دی براڈ ون اباؤٹ دی ڈیولپنگ دا مائنڈ سیٹ آف دی انٹرپرنر، رائٹ؟ تو اب یہ ہے کہ بھائی، جو انٹرپرنر مائنڈ سیٹ ہے، جب تک وہ نہیں ہوگا، ہمارے ہاتھ ہمیشہ نیچے رہیں گے، جو ہے نا کہ ہمیں جاب ہی پہ جانا ہے، ٹھیک ہے. تو کوالٹیز، کریکٹرسٹکس تو ہم نے دیکھا تھا. لاسٹ میں ہم یہ نا کچھ ٹپ دینا چاہ رہے ہیں کہ کس طریقے سے جو ہے نا، اگر آپ کو انٹرپرنر مائنڈ سیٹ بلڈ کرنا ہے، ڈیولپ کرنا ہے. اینڈ واٹ از دا انٹرپرنر مائنڈ سیٹ؟ اٹ از جسٹ دا وے یو تھنک، رائٹ؟ دا وے یو تھنک، دا انٹرپرنر تھنک از دا مائنڈ سیٹ. تو یہاں پر کچھ چھ سات ٹپس ہیں وچ آئی ووڈ لائک ٹو کوئکلی شیئر وتھ یو، کہ ہاؤ ڈو یو ڈیولپ دوز مائنڈ سیٹ. جو ہے نا، پہلی چیز تو یہ ہے نا کہ آلویز لک ایٹ دی اپارچونیٹی ان دا پرابلم. جیسے کہتے ہیں نا کہ ایوری پرابلم ہیز اے سولوشن ود ان اٹ، دیٹس اے فیمس پروورب، رائٹ؟ کہ ایوری پرابلم ہیز اے سولوشن، انسٹیڈ آف بلیمنگ دی سسٹم کہ کیا کریں، سسٹم ہی ایسا ہے، سسٹم ویسا ہے. جو ہے نا، تو آلویز جب بھی کوئی پرابلم دکھے، اس پرابلم میں اگر آپ یہ کوشش کرتے ہیں کہ بھائی اس میں ہم جو ہے نا کیسے کوئی اپارچونیٹی نکال سکیں، ٹھیک ہے، دین دیٹ مینس یو آر لیننگ ٹوورڈس این انٹرپرنر مائنڈ سیٹ، ٹھیک ہے. اب اس کا میں ایگزامپل بھی دینا چاہوں گا کہ کپل آف ویکس بیک جو ہے نا، ایک سیناریو ایسا آیا، ٹھیک ہے، ینگ ویڈو، ٹھیک ہے، اینڈ شی واز فرام اے مڈل کلاس فیملی، ایجوکیٹڈ، بٹ تھرو آؤٹ ہر میریڈ لائف شی واز ہاؤس وائف، ٹھیک ہے، جاب نہیں کر رہے تھے، ایز آئی مینشن مڈل کلاس، ٹھیک ہے. ایسے دو تین کیس آئے، ٹھیک ہے. ناؤ یہ جو گروپ ہے، ان کے ساتھ میں پرابلم یہ ہے کہ اف دے بیکم ویڈو، جو ہائیلی ایجوکیٹیڈ یا جو جاب پر ہیں، ان کے لیے ایشو نہیں ہے، رائٹ؟ ان کو تو جاب مل جاتا ہے، یا وہ آلریڈی جاب پہ ہیں، یا اگر مان لو جاب پہ نہیں ہے بٹ دے آر ہائیلی ایجوکیٹیڈ، دین ونس دے سفر دا پرابلم، تو ٹھیک ہے، وہ جاب اپلائی کرتے ہیں، جاب لے لیتے ہیں، ٹھیک ہے. جو لوور کلاس کے ہیں، ٹھیک ہے، ان کو کوئی نہ کوئی سپورٹ کر دیتا ہے، رائٹ؟ کوئی ایدر تھرو سم چیریٹی اور ڈونیشن اور جس اے ہیلپ، رائٹ؟ یہ جو کمیونٹی ہے، یہ کلاس ہے بیچ کی، ٹھیک ہے، دے سفر دا لاٹ آف پرابلم، رائٹ؟ ان کے لیے کیا کریں؟ اب مان لو اگر ان کے پاس میں دو تین بچے ہیں، اسکول گوئنگ کڈس، دین دس اے میجر پرابلم، ٹھیک ہے. اینڈ جسٹ گیونگ اے ڈونیشن از ناٹ اے سولوشن، از ناٹ اے سسٹینیبل سولوشن، ٹھیک ہے. اگر آپ ایسا کچھ جاب کریٹ کرتے ہیں انڈسٹری میں ان کے لیے، ٹھیک ہے، اب یہ پرابلم ہے، کوئی آیا آپ کے پاس میں، ٹیمپری سولوشن تو یہ ہے کہ بھائی آپ اپنے پاکٹ سے کچھ ڈونیشن دے دیں، کچھ چیریٹی دے دیں، ٹھیک ہے، اینڈ دین یو فیل گڈ بیکاز اسپرچولی یو لائک اٹ، نو یو فیل سیٹسفائڈ بائی ہیلپنگ سم بڈی. بٹ ہاؤ اباؤٹ، اینڈ دس پرابلم از وائڈ، ہر جگہ پرابلم ہے یہ، رائٹ؟ ایسے بہت سارے پرابلم آتے رہیں گے. ہاؤ ڈو یو سالو دس پرابلم؟ تو اس پرابلم کے اندر اگر آپ کوئی اپارچونیٹی دکھتی ہے کہ بھائی ہاؤ ڈو وی کریٹ سرٹن جاب امپلائمنٹ فار دس پرٹیکولر کیٹیگری ویئر نائدر دے کین گو فار دا جاب نار دے کین گو فار دا بیگنگ، مطلب آسکنگ فار دا منی، اس کمیونٹی کے لیے کیا کر سکتے ہیں ہم؟ ایسا کون سا کام ہم کریٹ کریں، کوئی جاب اپارچونیٹی کریٹ کریں کہ ہائیلی اسکل ریکوائرمنٹ نہ ہو، ایٹ دا سیم ٹائم ایک دم سے لیبرس ورک نہ ہو، رائٹ؟ ٹھیک ہے. تو ہم نے اس کے اوپر جو ہے نا، جیسے وی آر ٹاکنگ اباؤٹ دا میپس، رائٹ؟ سو کپل آف منتھس بیک وی اسٹارٹیڈ اے نیو وینچر ہیڈیکون کے نام سے، جس میں جو میپ ہوتا ہے نا، آج بہت سارے بزنس ماڈل، وی آر ٹاکنگ اباؤٹ دا ایگریگیٹرس، لاٹ آف ٹیکسی ایگریگیٹرس، ٹھیک ہے، لاٹ آف فوڈ ایگریگیٹرس، فوڈ سپلائرس، ڈیلیوریز، ان کا، ایون ہماری ڈے ٹو ڈے لائف میں میپ ہیز بیکم اے ویری امپارٹنٹ
एस्पेक्ट इन अ लाइफ राइट मैप. अब वो मैप्स का अपडेट होना जो है ना बहुत जरूरी है. यू कैन जस्ट हैव वन टाइम मैप्स एवरी थ्री मंथ्स एंड बाय लॉ इन इंडिया इन द वेस्टर्न कंट्रीज में एवरी थ्री मंथ्स द मैप शुड बी अपडेटेड. इंडिया में सिक्स मंथ्स का लॉ है कि एवरी सिक्स मंथ्स योर मैप शुड बी अपडेटेड. अच्छा ये मैप जो अपडेशन होता है ना इट्स अ प्रीटी इट डज नॉट रिक्वायर टू मच ऑफ स्किल्ड वर्क कि आपका एग्जिस्टिंग जो मैप है इसकी ना फोटोग्राफी होती है. ठीक है तो जो फोटोग्राफी हुई लेट्स से आपका यह नया रोड बना हुआ है. ठीक है जो एग्जिस्टिंग मैप है उसमें नया रोड नहीं दिख रहा है. ठीक है तो जो फोटो लिए हैं कैप्चर किए हैं एरियल फोटोग्राफी से या आजकल ड्रोन हुआ है. ठीक है तो वहां से आप फोटो लिए ओल्ड मैप को देखा आपने न्यू मैप में दिखा कि रोड बना है कोई बिल्डिंग बनी है कोई नया टेम्पल बना है व्हाटएवर तो उसके सिंबल्स होते हैं. ठीक है वो सिंबल को लेकर आपको एग्जिस्टिंग मैप में अपडेट करना होता है. ये प्रोसेस को फोटो ज्योमेट्रिक डेटा प्रोसेसिंग सम नाइस एंड ब्यूटीफुल नेम जो है ना. ठीक है फोटो ज्योमेट्रिक डेटा प्रोसेसिंग इसको कहते हैं. ठीक है बट इट्स अ सिंपल प्रोसेस. एनीबडी विथ 3 to 4 days और 1 week की ट्रेनिंग में जो है ना इफ somebody हैज 10 to 12 स्टैंडर्ड एजुकेशन दे कैन डू इट. नाउ इमेजिन की दिस वर्क एंड दिस वर्क कैन बी डन बाय फ्रॉम होम. घर बैठ के भी अगर आपने एक लैपटॉप दे दिया ठीक है उस लैपटॉप से कर सकते हैं इजिली. वी कैन जनरेट द एम्प्लॉयमेंट ऑफ 30 to 40,000 रुपीज अ मंथ फॉर देम. ठीक है तो अब जब ऐसे कुछ चैलेंजेस आए ठीक है कुछ प्रॉब्लम्स आए तो इंस्टेड ऑफ जस्ट हैंडलिंग इट ठीक है विथ योर इंटेलेक्चुअल विथ योर एबिलिटी टू सी द सोल्यूशन ऑफ द प्रॉब्लम यू शुड कम अप विथ सर्टन सोल्यूशन सर्टन अपॉर्चुनिटी इन दैट पर्टिकुलर प्रॉब्लम रादर देन कि भाई हमारे हाथ में क्या है. हमारे हाथ में बहुत कुछ है. सी वी आर प्रिविलेज पीपल राइट द अलमाइटी हैज given us this education, right? Not everybody has been blessed with this kind of a privilege. So, it's our responsibility to think about the society, ठीक है? और ये एक जो है, entrepreneur की भी quality होती है. वो हमेशा हर problem में सोचता है कि भाई इसका solution क्या है? कहाँ से इसमें मैं solution निकालूं? और वो solution जो है ना, see the other solution is charity work, NGO, एक fundraise करो, ठीक है? But then, as we discuss, कि entrepreneur वो होता है, जो अपॉर्चुनिटी क्रिएट करे एंड वर्क फॉर कमर्शियलाइजेशन इट. उसमें से कमर्शियल अपॉर्चुनिटी जनरेट होना चाहिए नॉट जस्ट ओनली हेल्पिंग somebody. सो विद दिस माइंडसेट इफ यू लुक एट द प्रॉब्लम यू डू हैव दैट क्वालिटी ऑफ एंटरप्रेन्योर. ठीक है आई कंट्रीब्यूट वन थिंग इन दिस. दो टाइप के लोग होते हैं ठीक है. एक वो होता है जिसको प्रॉब्लम दिखता है अरे छोड़ना मैं अकेले सॉल्व करूं है ना बाकी लोग बैठे वो लोग सॉल्व कर लेंगे. दूसरे वो होते हैं जो लोग सोचते हैं कि जो लोग प्रॉब्लम ये सॉल्व करेंगे. ठीक है आई मेरे को ना आई कम अक्रॉस दिस प्रेजेंटेशंस जो भी प्रेजेंट पिच डेक्स बोलो जो भी बोलो हम लोग के बहुत सारी आते रहती है. ऐसा लगता है कि आई कैन सी प्रॉब्लम एनीवेयर एंड एवरीवेयर. तो वेन एवर आई मीट इन इवेंट्स हो गया या किसी भी गैदरिंग में हो जाता है अरे ऐसा प्रॉब्लम है एंड माई रिस्पॉन्स इज अरे सच्ची में प्रॉब्लम है चल इसको सॉल्व करते. ठीक है सो इफ यू ऑल वॉन्ट टू चेंज दैट माइंड सेट डेफिनेटली यू हैव टू लुक. हर जगह पे आपको प्रॉब्लम आइडेंटिफाई करने आना चाहिए कि यार दिस इज अ सीरियस प्रॉब्लम. ऐसा नहीं कि कुछ भी प्रॉब्लम ये कैमरा ऐसा क्यों है ऐसा छोटे भी प्रॉब्लम नहीं. देयर हैज टू बी अ फिजिबल प्रॉब्लम कि हाँ इसको हम लोग सॉल्व कर सकते हैं. सो ओनली देन यू कैन देन डिफरेंशिएट फ्रॉम द नॉर्मल पर्सन टू एन एंटरप्रेन्योर. ठीक है डेफिनेटली गुड एंड द नेक्स्ट पॉइंट इज टेक रिस्क राइट. टिपिकली सब जो ह्यूमन फेनोमेना होता है कि हम ऑलवेज वी वॉन्ट टू बी इन अ कंफर्ट जोन. ठीक है कि भाई ठीक है एक 6 lakh का 12 lakh का पैकेज मिल जाए एवरी मंथ सैलरी बैंक में डिपॉजिट हो तो दैट काइंड ऑफ अ कंफर्ट जोन में रहना पसंद करते हैं. ठीक है लेकिन रिस्क एंड आई एम नॉट सेइंग कि भाई टेक रैंडम रिस्क टेक अ कैलकुलेटेड रिस्क. ठीक है आप जो भी रिस्क है उसको असेस करो. मैं नहीं कहता कि भाई आप भूखे बैठ जाओ जो है ना और बोलो कि भाई आई वॉन्ट टू बिकम एन एंटरप्रेन्योर आई वॉन्ट टू चेंज द वर्ल्ड बाय बिकमिंग एन एंटरप्रेन्योर. ठीक है और फिर मालूम पड़ा कि 3 दिन के अंदर हॉस्पिटल में बेड पे लेटे हुए जो है ना स्लाइन चढ़ा हुआ है. ठीक है तो इस तरीके से रिस्क नहीं लेना है. यू असेस द रिस्क. ठीक है कि अगर मान लो मेरे स्टार्टअप से इफ लेट्स से मार्केट इज ऑफरिंग मी 12 lakh पैकेज बट हियर विद इन माय स्टार्टअप आई कैन इजीली मेक माय एक्सपेंस ऑफ 6 lakh पर ईयर. ठीक है लेकिन वो 6 lakh बाद में चल के 6 crore बनता है आफ्टर 10 years. जॉब में वो 12 lakh जो है वो 20 lakh बनेगा 10 साल के बाद में. ठीक है सो यू हैव टू कैलकुलेट दोस काइंड ऑफ इसमें रिस्क कितना है. ठीक है एंड मेक अ प्लान असेस करो रिस्क को मेक अ प्लान एंड देन यू बेसिकली गो अहेड. ठीक है विथ योर ऑप्शन एक बार आपने जब रिस्क को कैलकुलेट किया असेस किया
उसके बाद में फिर आपका जो आइडियाज है ना, देन यू कैन रन बिहाइंड इट विद पैशन। लेकिन अगर आपने रिस्क कैलकुलेशन नहीं किया, चलो देखते हैं, ट्राई करते हैं, 3 महीना है ना, 3 महीने बाद देखेंगे, जॉब ऑफर तो है, जॉइनिंग डेट 3 महीने बात की है, अभी स्टार्ट करते हैं, 3 महीने में कुछ क्लिक हुआ तो ठीक है, नहीं हुआ तो कोई बात नहीं। दिस इज नॉट अ गुड प्लानिंग, दिस इज नॉट अ रिस्क टेकिंग, यू आर स्टिल इन अ कम्फर्ट जोन। आपके बैक ऑफ माइंड जो है वो ऑफर लेटर विथ 3 मंथ्स का पड़ा हुआ है, ठीक है। ये आपकी प्लानिंग ऐसी नहीं होनी चाहिए कि भाई आफ्टर 3 महीने की जॉइनिंग डेट है, उसको 6 महीना ड्रैग कर लेंगे, विल कॉल अप HR कि भाई वो बाइक से गिर गया था, पैर टूट गया था, जो है ना। सो दैट्स नॉट अ मिटिगेशन ऑफ रिस्क, ठीक है। यू मिटिगेट इन टर्म्स ऑफ कि भाई इसको करना है, एक पैशन लेके करना है, ठीक है। और आई थिंक इट वॉज अ जुनून जो है ना, हम कह रहे थे कि आपने वो जुनून होना चाहिए, ठीक है, करने का, राइट। नाउ बी ओपन टू न्यू आइडियाज एंड क्रिएटिविटी। सी समटाइम्स वी आइदर यू बिकम सो फैसिनेटेड अबाउट योर आइडिया कि उससे हटके आपको सोचते नहीं है, राइट, कि भाई यही है जो वर्ल्ड को पूरा चेंज कर देगा, एंड आई विल बिकम द नेक्स्ट गेम चेंजर, ठीक है। तो ऐसा नहीं है कि जब भी आप अपनी जर्नी शुरू करते हैं ना, यस यू आर द स्टार्टर, आपने इनिशिएटिव लिया है, यू आर द लीडर एज एन एंटरप्रेन्योर, आप में लीडरशिप क्वालिटी है, आप आगे बढ़ रहे हैं, बट इसका मतलब ये नहीं कि यू आर द बेस्ट, देर आर पीपल हु माइट बी बेटर देन यू। तो उनके जो आइडियाज हैं उनको आप एक्सेप्ट करें, ठीक है। नाउ आई जस्ट शेयर वन एग्जाम्पल कि जब अभी हमने ट्रांसपेक्ट का जो वेस्टिबेटर लॉन्च किया, ठीक है, इट अर्न द अवार्ड फ्रॉम महाराष्ट्र, बेस्ट टॉप 10 इनोवेशन ऑफ महाराष्ट्र, वी गॉट द गवर्नमेंट ग्रांट, ठीक है, काफ़ी इसका ये हुआ, वेरी गुड रिजल्ट। जब इसको हम दिखा रहे थे थेरेपिस्ट को, वन ऑफ द थेरेपिस्ट वेरी इनोवेटिव माइंड, ठीक है, ही केम अप विद अ क्वेरी कि भाई आप जो है बच्चे हैं जिनका बैलेंस का प्रॉब्लम है, ठीक है, तो विद दिस मशीन आप उनके बैलेंस के प्रॉब्लम को इम्प्रूव कर रहे हैं। लेकिन जिस तरीके से मार्केट में, मतलब हेल्थ केयर इंडस्ट्री में आप कहीं जाते हैं तो पहले डायग्नोस्टिक होता है, आपका ब्लड टेस्ट करते हैं, राइट, भाई एक तो ऑप्शन ये कि आप गए जनरल प्रैक्टिशनर के पास में, 100 रुपीज, 3 टाइम मेडिसिन एंड यू आर बैक, राइट, ठीक है। और अगर वो फीवर ठीक नहीं हुआ, देन यू सस्पेक्ट फॉर मलेरिया, डेंगू एंड वॉट नॉट, राइट, एंड फॉर दैट यू हैव टू गो फॉर फर्स्ट ब्लड टेस्ट, कि आप पहले पैथोलॉजिस्ट के पास जाके डायग्नोस्टिक चेक करें कि एग्जैक्टली क्या है, उसके बाद में फिर आप जो है ना उसका ट्रीटमेंट कराते हैं, राइट। नाउ यहां पर कि आप एक बच्चा है जो ऑटिस्टिक है, उसके बैलेंस के प्रॉब्लम को तो आप ट्रीट करने जा रहे हैं, लेकिन क्या आपने कैलकुलेट किया है डायग्नोस्टिक कहां पर है आपकी, आपको कैसे मालूम कि इसके बैलेंस को, अभी फिलहाल क्या हो रहा है, मैनुअल हो रहा है, डॉक्टर देखा, अच्छा ठीक है, इसका ये जो है इतना नहीं टिल्ट हो पा रहा है, चलो ठीक है, इसको हमको इतने इतने मूवमेंट देना है, लेकिन एग्जैक्ट हमारा इसका मेजरमेंट कहां पर है। इंडस्ट्री में आज चैलेंज ये है कि फॉर एग्जाम्पल जैसे अगर उसको हमको, जैसे हमको जो वे करना होता है, एक वेइंग मशीन पे हम खड़े हो जाते हैं ना, वी कैन स्टैंड, एक ऑटिस्टिक बच्चा तो खड़ा नहीं हो पाता, और द मोमेंट उसको हम सपोर्ट देंगे तो उसका वजन बराबर नहीं होगा, राइट। तो उसके लिए मार्केट में जो है ऑटिस्टिक चिल्ड्रन के लिए एक फोर्स प्लेट कहते हैं वो है, बट उस फोर्स प्लेट पे भी जो है अगेन उसको खड़ा करना होता है, और वो इस तरफ वेट जो है ना, क्योंकि आपको जब आप वे करते हैं ना, ग्रेविटी होना चाहिए, यू कैन जस्ट ले डाउन अन से कि मेरा वेट कितना है, राइट, ग्रेविटी के ऊपर होता है ना अपना जो वेट कैलकुलेशन है। तो जो मार्केट में है इट्स प्रीटी एक्सपेंसिव, नॉट अफोर्डेबल, ठीक है, इंडिया में कोई यूज़ नहीं करता, और वो टेक्नोलॉजी है, ठीक है, वो इज जस्ट अगेन ग्रेविटी को यूज़ कर रही है, तो अगर बच्चा बैठा नहीं या खड़ा नहीं हो पा रहा तो बराबर से रिजल्ट नहीं आ रहा है। नाउ देयर आर न्यू टेक्नोलॉजी, ठीक है, नैनो चिप टेक्नोलॉजी, जिसके थ्रू जो है कि आप जो है ना एक चिप है जिसको एक्सेलेरोमीटर बोलते हैं, उसने ये प्रपोज किया कि सर वो एक्सेलेरोमीटर अगर यूज़ करते हैं और बच्चे के हम पीठ पे बांध देते हैं ना, तो वी कैन गेट अ प्रॉपर रिजल्ट आउट ऑफ इट, तो अगर खड़ा भी नहीं हुआ बैठनेस हो जाएगा, उसको सिर्फ बेल्ट बांध दे, राइट, ब्यूटीफुल थिंग, राइट। अब ये है कि अगर एज एन एंटरप्रेन्योर यू थिंक ओ नो नो आर डिवाइस इज द बेस्ट एंड वी वॉन्ट टू लॉन्च इन द मार्केट, वी डोंट नीड, यू क्लोज योर आइज। Now, this is a need. So, you have to be open-minded, right? So, as an entrepreneur, you can't be just only passionate and in love with what you are doing. You have to keep your mind open and wide so that you can accept the suggestions and advices of others. Theek hai? Take the ownership of outcomes. Ye jo qualities hai na, it's not jo tips mein hum share kar rahe hain. Yes, for an entrepreneur, it is required. But in general, for any professional, or I can say for any human being,
इट इज रिक्वायर्ड कि भाई आपका जो थॉट प्रोसेस रहे, ठीक है, ये आउटकम बेस्ड एंड 100% ओनरशिप के ऊपर रहे. यू कैन जस्ट बी द जस्ट अ फॉलोअर, जस्ट अ रॉबोट, जो है ना, ठीक है. और इस इसके एग्जाम्पल में मैं नॉर्मली ये केस शेयर करता हूँ कि लेट्स से फॉर एग्जाम्पल कि मेरे दो बेटे हैं, ठीक है, एंड ऑफिस से आया मैं और काफ़ी मुझे जो है ना फीवर है, हेडेक हो रहा है मेरा जो है ना, ठीक है. सिनेरियो नंबर वन, एक पहले बेटे से मैं कहता हूँ कि बेटा मेरा हेडेक हो रहा है, ठीक है, आप जरा मेडिकल स्टोर से कॉम्बिफ्लम ले आओ. गुड, वेरी ऑबिडियंट बॉय, घर से निकला, मेडिकल स्टोर गया, वहाँ पर ये देखा कि मेडिकल स्टोर बंद है. वापस आ गया, मैं जाके आया, मेडिकल स्टोर बंद है, ठीक है. दैट्स वन अप्रोच, ठीक है, इज ऑबिडियंट बॉय, ही वेंट एंड केम बैक, दुकान बंद है. सेकेंड सिनारियो, उस बच्चे से मैंने कहा कि बेटा मेरा सर दर्द हो रहा है, ठीक है, और कॉम्बिफ्लम चाहिए मुझे हेडेक के लिए. नाउ ही अंडरस्टूड कि भाई कॉम्बिफ्लम जो मुझसे मंगाया जा रहा है क्यों मंगाया जा रहा है, ठीक है. ही वेंट टू द सेम स्टोर, स्टोर बंद था. अब वहां से उसे फिक्र ये हुई कि स्टोर बंद है, लेट मी ट्राई टू गो टू द नेक्स्ट स्टोर. वो नए स्टोर में गया, नए स्टोर भी बंद है. थर्ड स्टोर में गया, वो भी बंद है. फिर उसने वहां सोचा कि ठीक है, अगर स्टोर बंद है, देखता हूँ कोई क्लिनिक खुली है क्या, कोई 24/7 हॉस्पिटल होगा. वहां गया, डॉक्टर से बात की कि भाई कॉम्बिफ्लम तो नहीं है, कॉम्बिफ्लम दे कैन नॉट गिव ऑन द काउंटर, ठीक है. तो डॉक्टर ने कुछ और प्रिस्क्राइब करके कि भाई ये अल्टरनेट है, ये दवा है, ठीक है, लेकर वो आया. ना ये दोनों जो थे बच्चे, दोनों ऑबिडियंट बच्चे थे, ठीक है, दोनों ने बात सुनी, दोनों ने फॉलो किया, ठीक है. ना इमेजिन कि अगर मुझे मान लो बच्चों को कुछ ट्रीट गिफ्ट देना हुआ, ठीक है, तो हु विल बी द मोस्ट बिलवड, द वन हु बेसिकली नॉट ओनली जस्ट फॉलोड माई इंस्ट्रक्शन बट ही कॉन्सेंट्रेटेड ऑन द रिजल्ट कि भाई ये अगर दवा मंगा रहे तो क्यों मंगा रहे. उसने पूरी उसकी ओनरशिप ली, एक ऑप्शन क्लोज, दूसरे ऑप्शन पे गए, तीसरे ऑप्शन पे गए, ठीक है. और फाइनली जो है ना, उस जो पेन प्रॉब्लम था उसका उसने सोल्यूशन लेकर आया, ठीक है. तो ये जो है, इट इज मस्ट फॉर एन एंटरप्रेन्योर कि उसको एक आउटकम की तरफ जो है ना ध्यान देना है. बट देन इन आर कंपनी वी से कि भाई दिस कैरेक्टरिस्टिक्स ये एक एम्प्लॉय के अंदर भी होना चाहिए, देन ओनली यू कैन बी द बेस्ट एम्प्लॉय इन द कंपनी. अगर आप सिर्फ रॉबोट हैं कि मतलब आपसे काम कहा गया, आपने 9 to 6 काम खत्म कर दिया, बैक होम यू विल नॉट बी अप्रिशिएटेड इन दी योर ऑर्गेनाइजेशन. तो जैसे आप लोग अभी आपके फाइनल ईयर में है ना, यू आर लुकिंग फॉरवर्ड टू ज्वाइन सम ऑर्गेनाइजेशन, तो ये क्वालिटीज जो है ना, यस इट विल हेल्प यू टू बिकम एन एंटरप्रेन्योर इफ यू डेवलप दिस काइंड ऑफ माइंड सेट. बट इफ यू बिकम, इफ यू वॉन्ट टू बिकम अ बेस्ट एम्प्लॉय, आई थिंक यू शुड ऑल्सो फोकस ऑन बिल्डिंग दिस काइंड ऑफ अ माइंड सेट, ठीक है. बी अ सेल्फ स्टार्टर एंड अ सेल्फ मोटिवेटेड पर्सन, ठीक है. एंड ये चीज जो है ना डिफ्रेंशिएट करती है एक एंटरप्रेन्योर में और एक जो वर्कर होता है, जो एक एम्प्लॉय होता है ना, क्यों, कि उसका ये होता है कि भाई फॉर एवरीथिंग ही नीड्स अ मोटिवेशन, राइट, कि भाई व्हाट डज इट मोटिवेट मी टू गो टू ऑफिस ऑन मंडे. जबकि एक एंटरप्रेन्योर जो होता है, अब आप देखें कि आपने सैटरडे को सारे आपके जो है ना ईमेल मिले, राइट, बिजनेस मॉडल्स, कल संडे था तो हमने ये नहीं देखा ना, संडे इज ऑफ डे फॉर अस, इज अ फैमिली टाइम, राइट. नो, एज एन एंटरप्रेन्योर यू हैव टू स्पेंड टाइम, इट इज नॉट आवर लाइबिलिटी, राइट, कि भाई हम सबको पढ़े ही पढ़े जो है ना और आकर यहाँ बात करें. लेकिन देर आर सर्टेन थिंग्स विच मोटिवेट्स यू, राइट, सर्टेन पर्पस, सर्टेन विजन, एंड वी आर सेल्फ मोटिवेटेड. सो दैट्स अ डिफरेंस, एन ह्यूज डिफरेंस बिटवीन एन एंटरप्रेन्योर एंड एन एम्प्लॉय. तो आपको जो माइंड सेट होना चाहिए ना कि भाई सी आई शुड बी सेल्फ मोटिवेटेड, एंड फॉर सेल्फ मोटिवेशन फॉर अदर्स द मोटिवेशन कुड बी द रिकग्निशन. कोई आपको पैट ऑन द बैक करे, कोई आपको रिकग्नाइज करे, या आपका आपको अप्रेजल मिले, रिवॉर्ड मिले, बोनस मिले, ठीक है. सर्टन मटेरियलिस्टिक थिंग विच यू नीड टू बी मोटिवेटेड. लेकिन जो एक एंटरप्रेन्योर होता है वो ऑलवेज सेल्फ मोटिवेटेड होता है, ठीक है. जो विजन है, जिस पर्पस के तौर पे वो काम कर रहा है, रिमेंबर द डेफिनेशन ऑफ एंटरप्रेन्योर कि भाई वो जो चीज कर रहा है, जो वेंचर सेटअप कर रहा है, ही इज ट्राइंग टू क्रिएट अ चेंज, राइट, ही इज ट्राइंग टू क्रिएट एन इम्पैक्ट इन द सोसाइटी
Now that's a vision and a purpose which he has. और वो चीज़ उसको self motivate करती है, ठीक है? तो ये चीज़ जो है ना, अगर आपको एक entrepreneur mindset setup करना है, develop करना है, तो you have to be always a self motivated and self starter, ठीक है? You should not be needing somebody's push कि भाई कोई आके मुझसे follow up करेगा, तब मैं ये काम deliver करूँगा, ठीक है? If I'm asked to do, I'll do it. Otherwise, it's my free time, it's my relaxed time, ठीक है? जैसा संडे का इन्होंने बोला, आई जस्ट कमेंट वन थिंग ऑन दिस, एन एम्प्लॉय ऑलवेज वेट्स फॉर सैटरडे एंड संडे, राइट? एन एंटरप्रेन्योर ऑल डेस्परेटली वेट्स कि यार मंडे कब आएगा. एम्प्लॉयज ऑन वन हैंड दे हेट मंडे, अरे यार छुट्टी हो गई अभी कौन मंडे जाएगा जॉब के ऊपर, बट ऑन दी अदर वे एंटरप्रेन्योर डेस्परेटली वेट्स, अरे मंडे कब आएगा मेरे को इतना सारा काम करने का, बिकॉज रेस्ट ऑफ द वर्ल्ड इज टेकिंग आराम ऑन सैटरडे संडेज. तो हम लोग वेट करते हैं यार मंडे आ जाए जल्दी से, इनवॉइस बना के भेजे, कहाँ से पेमेंट आ रहा तो पेमेंट आ जाए. द फन पार्ट ऑफ एंटरप्रेन्योरशिप, राइट? एंड चेंज, द ओनली कॉन्स्टेंट इन लाइफ इज चेंज, राइट? सो यू हैव टू ऑलवेज बी रेडी टू एक्सेप्ट द चेंज कुड बी इन द फॉर्म ऑफ प्रॉब्लम्स, ऑब्स्टिकल्स, नए इन्फॉर्मेशन, ठीक है? और एक यहाँ पर जो है ना, जब आप लोग अभी नेक्स्ट ईयर ऑनवर्ड्स विल बी इन द इंडस्ट्री, राइट, ठीक है? तो एक मेरा जो एक्सपीरियंस रहा है ना इन बीइंग इन इंडिया फॉर लास्ट 12 इयर्स रनिंग दिस वेंचर्स, ठीक है? एंड स्पेशली विद द व्हाट नाउ इट्स अ जेन वाई, इजंट इट? यू फॉल अंडर जेन वाई, राइट? या एक हैबिट जो देखने में आई है ना, ठीक है, कि जब तक हमने ग्रेजुएशन किया है और पोस्ट ग्रेजुएशन कर रहे हैं, उसके बाद में इंडस्ट्री में आते हैं ना, तो बुक रीडिंग की हैबिट छूट जाती है हमारी. हमें लगता है कि बस अब जो है ना, हम इंडस्ट्री में आ गए, हमारा काम है अगर जॉब करने, मान लो तो बस जॉब करना, वहीं परफॉर्म करना, ठीक है? और मतलब अपना जो करियर में नया जो हमारा एम्बिशन है, किसी का घर बनाना, शादी करना, ठीक है, नेक्स्ट किसी को यूएस जाना, जो भी मतलब अपने हमारे एम्बिशन होते हैं, उसके पीछे लग जाते हैं. और देखने में आया है कि, और ये बीमारी जो है ना इन जनरल है, जन वाई में तो ज़्यादा ही है, ठीक है? क्योंकि एक रिपोर्ट में आया है ऐसा, ठीक है, कि इंडिया में जो है ना, ठीक है, हम जो बुक पढ़ते हैं और वर्सेस, उन्होंने कंपेयर किया दी बुक रीडिंग हैबिट्स इन वेस्टर्न कल्चर, ठीक है, और इन इसराइल. सी टुडे अगर आप देखें ना, तो दी इकोनॉमिकली द वर्ल्ड इज रूल्ड बाय दी इसराइल, राइट? लुक एट द इंक्यूबेटर्स. हमारे यहाँ पर इंडिया में, ठीक है, आज 10 साल में, 15 साल में हार्डली 200 इंक्यूबेटर्स हैं, राइट? जबकि इसराइल की पूरी पॉपुलेशन इज इक्वलेंट टू द मुंबई पॉपुलेशन, एंड दे हैव 5000 इंक्यूबेटर्स. कैन यू इमेजिन दैट? 5000 इंक्यूबेटर्स, ठीक है? और एक एवरेज इसराइली पर्सन, ठीक है, ही रीड्स 42 बुक्स इन अ ईयर. हाउ मेनी? 42 बुक्स इन अ ईयर एवरेज, ठीक है? इन यूएस यू विल फाइंड देम रीडिंग अराउंड 30 बुक्स इन अ ईयर. हमारे यहाँ एवरेज क्या पता है इंडिया में? कैन यू गेस? हाफ अ बुक इन अ ईयर. हाफ अ बुक इन अ ईयर इज अ, एंड इट्स अ पब्लिक स्टैटिस्टिक्स डेटा, इज पब्लिश ऑन द इंटरनेट, यू कैन फाइंड आउट. इंडियन कम्युनिटी एवरेज दे रीड हाफ अ बुक. और ये जो है ना, जो न्यू जनरेशन में देखने में और भी आया है, इन आर कंपनी वी स्टार्टेड अ कैंपेन जो है ना, कि भाई वी विल रिवॉर्ड यू टू रीड द बुक, ठीक है? यू रीड एवरी क्वार्टर अ बुक, and then after reading the book for 10 minutes you give a presentation, let me share the knowledge with others, theek hai? And we found not a single person, right? Today we have some management trainings from our October here. So ye jo hai na ki aapko hamesha naya information jo hai na, theek hai, always you should have this hunger for learning, theek hai? Kyunki learning hi aapko earning de payegi, theek hai? Aapka ek bar learning agar freeze ho gaya na, to fir saath mein jo hai earning bhi फ्रीज हो जाती है. वो ठीक है, इंडस्ट्री के भरोसे जो है ना, आपको जो मिल जाए इन्फ्लेशन रेज है वो ठीक है, बट देन फ्रॉम योर कैपेबिलिटी यू वॉन्ट अर्न द मनी. तो ये चीज़ जो है ना, व्हेन यू गो टू द इंडस्ट्री, ठीक है, ऑलवेज कीप इन माइंड कि यू टू कॉन्स्टेंटली रीड द बुक्स, कॉन्स्टेंटली अपग्रेड योर नॉलेज, ऑलवेज सीक मोर इन्फॉर्मेशन, ठीक है? एंड एज एन एंटरप्रेन्योर यू हैव टू ऑलवेज बी ओपन, ऑलवेज गैदर न्यू इन्फॉर्मेशन, न्यू नॉलेज, so that you are always ahead in the market. And the last is basically be willing to accept the advice, yeah, that okay, you are the best person, you are the one who has taken the initiative to
start your entrepreneurial journey. But as I mentioned earlier about keeping your thinking process open, same thing applies, like, you know, when it comes to seeking the advice. You should not be just like, you know, be adamant on your idea, on your business. Be open to, like, you know, talk to people. Prepare the mentoring board, because that's one of the difference between running a business and setting up an enterprise, becoming an entrepreneur. A business person, he does not want to get interference. He does not want to be, like, you know, disturbed by anyone else. Lekin jo ek entrepreneur hota hai, he always believes in a teamwork. Jo entrepreneur hota hai, wo janta hai ki mujhse pehle bhi jo log hain, mentors, advisors, they will add value in my life. So always be open to seek the advice and have always advisors, mentors, coaches in your life. So that's, if you are open for this kind of the characteristics and attributes, then you can develop your entrepreneurial mindset. So with this, we close this session. Thank you so much for your time. मुझे वो नाम याद आ गया, थोड़ा बीच में क्लिक हो गया. So the news app that I mentioned is InShorts. आप सबको पता होगा. InShorts is one through which you all can share. बताने का ना, अगर मालूम है तो यार. अच्छा, 2-3 मोर एप्स दैट आई हैव, जैसे कि बुक्स का बोला, सो यू ऑल कैन हैव किंडल, किंडल ऐप. किंडल लेने की जरूरत नहीं, यू कैन हैव किंडल ऐप ऑन योर एंड्रॉइड और आईओएस फोन. आई हैव गूगल टास्क विथ मी, सो दैट आई कैन मॉनिटर माई सेल्फ ऑन अ डेली बेसिस के यार ये काम मुझे करने थे, क्या क्या उसमें से हुआ है. अ डे प्रायर और इन द अर्ली मॉर्निंग आई शेड्यूल माई प्लान के मुझे क्या करना है. टू थिंग्स जो मुझे बहुत जरूरी है, जो आपने भी देखा है कि मैं भूलता बहुत हूँ, सो आई कीप जोहो नोटबुक्स एंड गूगल नोट विथ मी. तो कभी भी ऐसी कुछ चीजें होती है तो आई क्विकली नोट इट. चलो कभी भी पूछा तो याद करें कि क्या बोला है. सो दीज आर फ्यू थिंग्स विद अस. एंड इफ यू ऑल वॉन्ट टू कनेक्ट विद अस, दीज आर आर ईमेल आई डीज एंड कॉन्टैक्ट नंबर. यू ऑल कैन कॉन्टैक्ट विद अस एनी टाइम. कनेक्ट विद अस सोशली ऑल्सो ऑन एनी ऑफ द प्लेटफॉर्म दैट्स देयर. एंड नाउ क्वेश्चंस विल टेक एंड then we'll wind up the final day before we go ahead for the pitches that we have selected. Yes yaar, ek hi banda question puch raha hai, wo bhi that is from our team, so baki log ko. Acha ek kaam, ek minute, I have a suggestion. Aap sab na apna ek ek profile humko de do. I think aap log ko bahut aata hai, so we'll hire you all as a mentor for our startups. Na dekh, profile aap sabka humko de dena. Yes, hello. So yeah, I already came prepared for this. I just wanted to know why and how you decided to become an entrepreneur. Is it relevant? As an individual? Yes. अरे कुछ भी question relevant है, यहाँ पे सब पूछो. Why and how did you decided to become an entrepreneur? अच्छा. Before, I think you used to work for Citibank and 2-3 places more. Right. So. ठीक है. See, as I said, why entrepreneur? That's a good question, and it's always a one-line pitch from my side. Okay, that why do you want to become an entrepreneur is to create the economic and a social change in the society. So if you want to create the economic change as well as the social change, right? So that entrepreneurship always helps that. If you are on the job, you always can contribute in the economic growth of the country, but only with your voluntary work you can do something for the social contribution. But if you want to really create a good impact for the society, I mean economic contribution as well as the social contribution, entrepreneurship is the way. And that's why I chose to take this path of to become an entrepreneur. Okay, Mr. Ash, just one more if you don't mind. What do you think is your customer's success? What do you think is your customer's success? You're talking about the October company, which company? अच्छा, बहुत company. In which company? In general. In general or a company? In general, sir. अच्छा. Because you own Transpact as well, you have subsidiary. Transpact is the subsidiary of Octaware, I think. So, as per you, what do you think is your customer's success? Okay. See, I think in one of the session we shared this one. Yeah. See, my success is my customer success, right? And my customer success is when he basically is in a position to help his customer become successful. So my goal should be ki agar maan lo mujhe kuch bechna hai apne customer ko, theek hai, to I have to always think ki how my customer
is going to sell to his customer, how he's going to make money. So my concern should always be not to make money for myself always. कि भाई मैं कैसे पैसे बनाऊँ, मैं जो सेल्स में होते हैं ना कि भाई इसको बस बेच के निकल जाओ, ठीक है, एज लॉन्ग एज मान लो 1 लाख का बेच रहे हो, 10 लाख का बेच रहे हो, मेरा बिक गया, मेरा टारगेट पूरा हो गया, ठीक है, बट दैट इज नॉट योर सक्सेस एंड नाइदर इज अ सक्सेस ऑफ योर कस्टमर अनलेस यू हैव अ मैट्रिक्स कि ये 10 लाख का जो मैं बेच रहा हूँ अपने कस्टमर को, ठीक है, हाउ माई कस्टमर इज गोइंग टू गेट बेनिफिटेड विद दिस 10 लाख रुपीज बाय सर्विंग हिज कस्टमर. Right? Yes. So if you can do that, then it will be a success of your customer as well as yourself. All right, sir. Thank you. Thank you very much. Okay. Any questions? No? So we take 10 minutes break or 15 minutes break? 10 minutes is fine, I think. 10 minutes break. अरे उन जिनका presentation उनको prepare तो करने दो. No, sir. क्या? उनको present तो करने दो. There are three. So there are two things. Number one. Of course, the three guys will be pitching, but as I mentioned during this first session, right, that what you have to do after this end of the 3 days workshop, कि आपका जो अपना idea था ना, जो business model आपने बनाया उसके ऊपर, now you build a financial model, calculate the business value of your, let's say, entity, give whatever the name you want to give, ठीक है, उसका IRR calculation, ये दो slides जो है मैं भेज दूँगा, ठीक है, to Umar. And then you can take it from them. और वहाँ से जो है ना आपको जो एक्सरसाइज करना है कि आपका फाइनेंशियल मॉडल होना चाहिए जिसमें कैश फ्लो, PNL, बिजनेस वैल्यू एंड IRR, ठीक है, आपके बिजनेस मॉडल का जो आपने लास्ट टाइम सबमिट किया, ठीक है. सो बाय नेक्स्ट मंडे वी विल हैंड ओवर ऑल दी सर्टिफिकेट्स टू उमर, राइट. एंड और ये जितना भी लास्ट 3 वीकेंड से जो नो क्वेश्चन हुआ था ना, वो अभी आप तीनों को सर्कमस्टांसेस उसके झेलने फ्रॉम अस, ठीक है. सो वी प्रिपेयर,